यहाँ सर्वाइवल मोड का एंड होता है, पीस और हीलिंग की फुल वाइब दिखाई देती है। वंतारा में एंट्री का मतलब एनिमल्स को सिर्फ रेस्क्यू नहीं, उन्हें फुल लाइफ रीसेट और ट्रॉमा फ्री एनवायरनमेंट प्रोवाइड किया जाता है। अनंत अंबानी का विजन है उन्हें कंफर्ट और केयर देना। पेट्स और केयर गिवर्स की प्रायोरिटी होती है ये इंश्योर करना कि वो सेफ, हेल्दी और हैप्पी है कि नहीं। यहाँ एनिमल्स का फियर और ट्रॉमा एंड होता है। रिहैबिलिटेशन, केयर और लव से होती है एक सिक्योर और लविंग एनवायरनमेंट की शुरुआत। वंतारा का गोल सर्वाइवल नहीं, एनिमल का कॉन्फिडेंस, वेलबींग और हैप्पीनेस सस्टेनेबली बूस्ट करना है। जहाँ डर खत्म होता है वहीं असली रीस्टार्ट होता है। अनंत अंबानी का मिशन इंस्पायर करता है सबको अपनी लाइफ में।